नमस्कार दोस्तों। आज की जो हमारी अमित सर की क्लास रहेगी वो रहेगी हार्ट ऑस्कल्टेशन पर। सभी ने सुना होगा हार्ट साउंड, लब डब। एक्चुअली में वो होता क्या है, कहाँ कहाँ हम उसको सुन सकते हैं और क्या उनका मतलब है, क्या सिग्निफिकेंट है। आज इस छोटी सी क्लास में हम इन सभी बातों को कवर करने की कोशिश करेंगे और समझने की कोशिश करेंगे किन किन एरियाज पे ये ऑस्कल्टेशन किया जाता है, क्या टाइप्स होते हैं हार्ट साउंड्स के, मरमर क्या है, मरमर साउंड्स आने पे हमको आगे क्या मैनेजमेंट करना चाहिए। इन सभी चीज़ों को शॉर्ट में इस वीडियो में, इस क्लास में समझने की कोशिश करेंगे। तो चलिए अब इस क्लास को शुरू करते हैं। आज का टॉपिक है कार्डियक ऑस्कल्टेशन। कार्डियक ऑस्कल्टेशन मतलब अपन जो स्टेथोस्कोप से हार्ट के साउंड सुनते हैं, हार्ट के साउंड सुनने को बोलते हैं अपन कार्डियक ऑस्कल्टेशन। अब अपन को सबसे पहले तो ये पता होना चाहिए कि जो हार्ट के साउंड है, हार्ट के साउंड प्रोड्यूस कैसे होते हैं। हार्ट के साउंड जो प्रोड्यूस होते हैं वो चार तरीकों से हो सकते हैं। पहला, जो वॉल्व है, वॉल्व के क्लोज होने से। वॉल्व जो क्लोज होते हैं, चार वॉल्व जो होते हैं मेन अपने, मिट्रल वॉल्व, ट्राइकस्पिड वॉल्व, एओर्टिक वॉल्व और पल्मोनरी वॉल्व, इनके क्लोज होने से मेन साउंड जो सब अपन जो सुनते हैं S1 और S2 वो इनके क्लोज होने से ही सुनाई देते हैं। उसके अलावा दूसरे कौन सा हो सकते हैं? ब्लड फ्लो थ्रू द वॉल्व। जो वॉल्व है, इन वॉल्व से जब ब्लड निकलता है, अगर इन वॉल्व में कोई खराबी या फिर कोई डिफेक्ट है और पूरे तरीके से ओपन नहीं हो रहे हैं या फिर क्लोज नहीं हो रहे हैं, तब क्या है, इनके बीच से लीकेज होगा। इन लीकेज के समय जो ब्लड फ्लो होता है उससे जो साउंड प्रोड्यूस होता है उसको बोलते हैं मरमर। वो सुनाई देता है ऐसे कारण। तीसरा साउंड हो सकता है जो वेंटिकल्स की दीवार है, वेंटिकल्स की दीवार से जब ब्लड फ्लो होता है उससे कारण सुनाई दे सकता है। और चौथा साउंड जो है वो हो सकता है जो हार्ट है, हार्ट के चारों तरफ जो एक पेरिकार्डियम होता है उसके बीच में और हार्ट के बीच में अगर घिसाव होता है, फ्रिक्शन, उसके कारण जो साउंड होता है उसको पेरिकार्डियल रब बोलते हैं। तो ये चार तरीके हैं जिससे कि हार्ट के साउंड आ सकते हैं। ठीक है, अब थोड़ी सी नॉर्मल फिर बेसिक्स अपन समझेंगे कि होता क्या है हार्ट में। ये हो गया लेफ्ट एट्रियम, लेफ्ट वेंट्रिकल। ये हो गया राइट एट्रियम, राइट वेंट्रिकल। लेफ्ट एट्रियम और लेफ्ट वेंट्रिकल के बीच का जो वॉल्व है उसको बोलते हैं माइट्रल वॉल्व। इन दोनों के बीच का जो वॉल्व है उसको बोलते हैं ट्राइकस्पिड वॉल्व। ये लेफ्ट वेंट्रिकल है, लेफ्ट वेंट्रिकल से जो एओर्टा जाता है तो उसके बीच में जब वॉल्व होता है उसको बोलते हैं एओर्टिक वॉल्व। और यहां से जाती है पल्मोनरी आर्ट, तो ये होता है पल्मोनरी वॉल्व। चार वॉल्व मेन होते हैं अपने पास। अब आते हैं मेनली जो ऑस्कल्टेशन है, ऑस्कल्टेशन किया किस जगह पे जाता है। ये अपना नॉर्मल रिब केज है। इसमें टोटल ऑस्कल्टेशन के एरिया 5 होते हैं। पहला एरिया होता है फिफ्थ इंटरकॉस्टल स्पेस जस्ट मिड क्लेविकुलर लाइन। एक एरिया होता है फोर्थ इंटरकॉस्टल स्पेस जस्ट लेटरल टू स्टर्नम। एक होता है सेकेंड इंटरकॉस्टल स्पेस जस्ट लेटरल टू स्टर्नम। एक होता है सेकेंड इंटरकॉस्टल स्पेस जस्ट राइट टू स्टर्नम। और एक और एरिया होता है 5, थर्ड इंटरकॉस्टल स्पेस। ये जो एरिया होता है मिट्रल वॉल्व का एरिया होता है, ये एरिया होता है ट्राइकस्पिड वॉल्व का, ये एरिया होता है पल्मोनरी वॉल्व का, ये एरिया होता है एओर्टिक वॉल्व का। एक और एक्स्ट्रा एरिया दिखाया गया है, इसको बोलते हैं अर्ब्स एरिया। अर्ब्स एरिया
यूजली इसमें क्या है, इसको अर्थ एरिया या नियो एओर्टिक एरिया भी बोलते हैं। इसमें एओर्टिक वॉल्व की जो मर्मर रेडिएशन है वो ज्यादा अच्छे से सुनाई देती है। तो ये 5 एरिया हैं। जब भी आप किसी पेशेंट को ऑस्कल्टेट करते हैं तो इन 5 एरिया में आपको साउंड सुनने हैं। साउंड कौन कौन से सुनने हैं वो अपन नेक्स्ट टाइम अभी बताएंगे। ये 5 ही एरिया हैं। ये यहाँ के एरिया जो मिट्रल वॉल्व है, मिट्रल वॉल्व की जो मरमर है वो ज्यादा अच्छे सुनाई देती है। मिट्रल वॉल्व के साउंड सुनाई देते हैं, यहाँ पे ट्राइकस्पिड वॉल्व के, यहाँ पल्मोनरी वॉल्व के, यहाँ एओर्टिक वॉल्व के। एक 5वां एरिया जो है अर्थ एरिया, वहां पे यूजली एओर्टिक वॉल्व के जो रेडिएटिंग मरमर है वो सुनाई देती है। अब साउंड जो बोले थे, साउंड कितने टाइप के होते हैं, टाइप्स ऑफ साउंड। नॉर्मली हार्ट में 4 साउंड होते हैं, S1, S2, S3, S4। अब S1 कब सुनाई देती है? जब मिट्रल और ट्राइकस्पिड वॉल्व क्लोज होते हैं। ठीक है, ये अपना हार्ट था, तो यहाँ पे जो मिट्रल और ट्राइकस्पिड वॉल्व थे ये जब क्लोज होते हैं तब S1 सुनाई देती है। तो S1 सुनाई दे रही कब होगी? जब यहाँ से ब्लड फ्लो जाएगा यहाँ पे लेफ्ट एट्रियम से लेफ्ट वेंट्रिकल में। जब लेफ्ट वेंट्रिकल से जब बाहर जाने लगेगा ब्लड, उस समय जब ये क्लोज होगा तब S1 सुनाई देगी। हाँ, लेफ्ट वेंट्रिकल से जब साउंड एओर्टा में जाएगा ब्लड, उस समय ये वॉल्व क्लोज हो जाएगा, तब S1 सुनाई देगी। S1 को बोलते हैं जब सिस्टोल होता है तब सुनाई देती है। ठीक है, S2 कब सुनाई देगी? S2 जब सुनाई देगी जब यहां से ब्लड एट्रियम में आएगा, मतलब टोटल वेंट्रिकल्स में जब ब्लड आएगा और एओर्टिक वॉल्व क्लोज होंगे। ठीक है, जब वेंट्रिकल्स में ब्लड भर रहा होगा तब S2 सुनाई देगी। उस समय क्या होगा? एओर्टिक वॉल्व और पल्मोनरी वॉल्व क्लोज होंगे। ठीक है, डायस्टोलिक, ये डायस्टोल का काम है। ठीक है, अब S3 और S4 कब आते हैं? S3 और S4 यूजुअली नॉर्मल साउंड नहीं है। जब कोई हार्ट में कोई पैथोलॉजिकल कंडीशन होती है, ज्यादातर लेफ्ट वेंट्रिकल फेलियर्स में आते हैं ये साउंड। इसमें क्या होता है, ये है मिट्रल वॉल्व। ठीक है, ये है लेफ्ट एट्रियम, ये है लेफ्ट वेंट्रिकल। जब लेफ्ट एट्रियम में ब्लड घुस जाता है और जैसे ही ये वॉल्व ओपन होता है, जैसे ये वॉल्व मिट्रल वॉल्व ओपन हुआ, ओपनिंग के कारण क्या है, एकदम से बहुत रश करता है ब्लड। जब यहाँ पे अगर ब्लड बहुत ज्यादा प्रेशर से भरा हुआ होगा, तो जैसे ये वॉल्व ओपन होगा एकदम से बहुत तेज ब्लड निकलेगा। तो ये ब्लड निकलने का यहाँ की वॉल्व की जो वाइब्रेशन होता है उससे ये S3 साउंड प्रोड्यूस होता है। ठीक है, और S4 कब प्रोड्यूस होता है? S4 जब प्रोड्यूस होता है जब ये वॉल्व, ये क्या है, एकदम जब 70% तक ब्लड चला गया, उसके बाद क्या है, एट्रिया कॉन्टैक्ट होता है। एट्रिया कॉन्टैक्ट हुआ, कॉन्टैक्ट होने के कारण ब्लड फिर से एकदम से तेजी से जाता है इसमें वेंट्रिकल्स में, उसमें S4 सुनाई देता है। ठीक है, S3 तक तो नॉर्मल भी सुनाई देता है। S4 अगर सुनाई दे रहा है तो ये ज्यादातर पैथोलॉजिकल कंडीशन ही होती है। अब आते हैं अपन मरमर पे। मरमर की 2 टाइप की होती है, एक होती है सिस्टोलिक मरमर, एक होती है डायस्टोलिक मरमर। सिस्टोलिक मरमर जैसा कि हमने बताया था, जो सिस्टोल कब होता है, ये ब्लड है, ये मिट्रल वॉल्व से आया वेंट्रिकल्स में, लेफ्ट वेंट्रिकल में, लेफ्ट वेंट्रिकल से ये एओर्टा में जाया। ठीक है, जब वेंट्रिकल्स कॉन्ट्रैक्ट होता है, जब वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट होता है तब ब्लड यहां से जाता है। ठीक है, अब जब यहां से जाएगा तो ये वॉल्व ओपन होना चाहिए, ये वॉल्व क्लोज होना चाहिए। इस वॉल्व की एओर्टिक वॉल्व की ओपनिंग में अगर कोई भी प्रॉब्लम हो रही हो, या फिर मिट्रल वॉल्व की क्लोजिंग में कोई भी प्रॉब्लम हो रही हो, तो उसमें सिस्टोलिक मरमर प्रोड्यूस होगी। या फिर ऐसे ही यहाँ पे रहेगा, अगर ट्राइकस्पिड वॉल्व की क्लोजिंग में कोई प्रॉब्लम हो रही हो, या फिर पल्मोनरी वॉल्व की ओपनिंग में कोई प्रॉब्लम हो रही हो, तब ये सिस्टोलिक मरमर आएगी। तो ये एओर्टिक वॉल्व में क्या होगा, स्टेनोटिक रीजन है, एओर्टिक वॉल्व अच्छे से खुल नहीं पा रहा है, तो उसमें रुकावट आ गई है, तब ये सिस्टोलिक मरमर आएगी। और मिट्रल वॉल्व में क्या होगा, मिट्रल वॉल्व लीकेज कर रहा है, अच्छे से बंद नहीं हो पा रहा है,
ठीक है। तब मिट्रल रिगर्जिटेशन में जब अगर कोई वॉल्व ओपन नहीं हो पाता है अच्छे से किसी कारण से, तो उसको बोलते हैं स्टेनोसिस, और अगर क्लोज नहीं हो पाता है तो रिगर्जिटेशन होता है उसमें, ठीक है। तो एओर्टिक स्टेनोसिस, मिट्रल रिगर्जिटेशन, पल्मोनरी स्टेनोसिस और ट्राइकस्पिड रिगर्जिटेशन, ये 4 कंडीशन आएंगी। इसमें क्या सुनाई देगा अपन को? सिस्टोलिक साउंड, ठीक है। सिस्टोलिक साउंड कब सुनाई देता है? S1 के जस्ट बाद, ठीक है। डायस्टोलिक साउंड पे आते हैं। डायस्टोलिक साउंड कब सुनाई दे रहा है? जब क्या हो रहा था? लेफ्ट वेंट्रिकल में ब्लड भर रहा था, लेफ्ट वेंट्रिकल में ब्लड भर रहा था, तब क्या चीज होगी? या तो ये जो ब्लड एओर्टा में गया था वापस, ये यहां से वापस आएगा, इसके थ्रू भर रहा है, एओर्टिक वॉल्व में कोई डिफेक्ट आ रहा है, या फिर यहाँ पे जो लेफ्ट लेफ्ट वेंट्रिकल में ब्लड जा रहा था उस समय अगर वॉल्व में कोई रीजन है तो, जिसमें वॉल्व में रुकावट आ रही है, तो इस समय क्या होगा? उल्टा होगा। अगर मिट्रल वॉल्व है उसमें स्टेनोटिक लीजन होगा और एओर्टिक वॉल्व में रिगर्जिटेटिंग लीजन होगा, ठीक है। यहां से वॉल्व अच्छे से क्लोज नहीं हुआ, यहां से वॉल्व अच्छे से ओपन नहीं हुआ है, तो उसके लिए क्या हो जाएगा? एओर्टिक रिगर्जिटेशन, मिट्रल स्टेनोसिस, ट्राइकस्पिड स्टेनोसिस या पल्मोनरी रिगर्जिटेशन। इन 4 कंडीशन में क्या आएगा? डायस्टोलिक मर्मर आएगी। अब कुछ डिफेक्ट ऐसे होते हैं जिसमें वॉल्व तो ठीक है, लेकिन यहाँ पे जो सेप्टम है उसमें डिफेक्ट होता है, जैसे ASD और VSD। यहाँ पे कोई डिफेक्ट है तो वेंट्रिकुलर सेप्टल डिफेक्ट, यहाँ पे कोई डिफेक्ट है तो एट्रियल सेप्टल डिफेक्ट। इसमें भी सेम ऐसी कंडीशन रहेगी कि जब ब्लड यहाँ पे फुल होता है, ठीक है, फिल होने के बाद जब वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट करेगा तो क्या होगा? जो एओर्टिक वॉल्व है, एओर्टिक वॉल्व के साथ साथ यहाँ से भी ब्लड वापस जाने लगेगा, तो इसमें भी सिस्टोलिक मर्मर प्रोड्यूस होगी, ठीक है। ASD BSD सिस्टोलिक मर्मर यूजली होगी काइमेस के साथ साथ BSD में भी। ASD में यूजली ज्यादातर मर्मर प्रोड्यूस नहीं होती है, क्योंकि ASD में बहुत लो प्रेशर जोन होता है, इसलिए ज्यादा कोई मर्मर नहीं सुनाई देती अपन को, ठीक है। बेसिक अपन को समझ में आ गया इससे। अब आते हैं मर्मर की ग्रेडिंग क्या होती है। दो मर्मर है, सिस्टोलिक और डायस्टोलिक। सिस्टोलिक मर्मर की 6 ग्रेडिंग होती है, डायस्टोलिक मर्मर की 4 ग्रेडिंग होती है। ग्रेडिंग मतलब कि वो कितनी तेज सुनाई दे रही है, ठीक है। 1 2 3 4 5 6। 1 ये है कि बहुत ही ज्यादा अच्छे से, बहुत साइलेंट मोड पे अपन अगर सुन रहे हैं तब अपन को सुनाई दे रही है, बेयरली ऑडिबल हो रही है, तो अपन इसको ग्रेड 1 बोलेंगे। ग्रेड 2 है कि मतलब नॉर्मली अपन को ऑडिबल हो जाती है स्टेथोस्कोप लगाने से। ग्रेड 3 आ रही है कि थोड़ी अच्छे से तेज सुनाई दे रही है। ग्रेड 4 ये है, ग्रेड 4 होती है थ्रिल के साथ, थ्रिल मतलब वाइब्रेशन भी आ रहा है सुनाई देने के साथ साथ, ठीक है। ग्रेड 5 होती है कि अपन जस्ट स्टेथो टच किया है बस, चेस्ट वॉल से दबाया भी नहीं है, सिर्फ जस्ट टच कर रहे हैं, टच करने में भी बहुत तेज सुनाई दे रही है और थ्रिल के साथ सुनाई दे रही है। 6वें नंबर पे होती है कि स्टेथोस्कोप अपन ने चेस्ट वॉल से टच नहीं किया है, स्टेथोस्कोप ऊपर ही रखे हैं तो भी सुनाई दे रही है, ठीक है। जस्ट मतलब हवा में रखे हैं अपन स्टेथो तो भी सुनाई दे रही है, तो उसको ग्रेड 6 बोलेंगे। तो सिस्टोलिक मर्मर की ग्रेड इतनी होती है, 1 में बेयरली ऑडिबल, 2 में ऑडिबल है, इसमें लाउड ऑडिबल, इसमें थ्रिल के साथ, इसमें जस्ट चेस्ट वॉल से टच किया है तो भी सुनाई दे रही है, इसमें चेस्ट वॉल से टच नहीं भी किया है तो भी सुनाई दे रही है। डायस्टोलिक मर्मर की 4 ही ग्रेडिंग होती है, जो ऊपर की 4 है इसमें। पहला जो है बेयरली ऑडिबल है, दूसरा ऑडिबल, तीसरा लाउड ऑडिबल और तीसरा विद थ्रिल, ठीक है। ये 4 ग्रेड बस होती हैं। 5वीं और 6वीं ग्रेड डायस्टोलिक मर्मर नहीं होती, क्योंकि डायस्टोलिक मर्मर की इंटेंसिटी थोड़ी कम होती है। इसमें कभी भी चेस्ट स्टेथोस्कोप चेस्ट वॉल के बाहर रखेंगे तो नहीं सुनाई देगा। अब आते हैं कि सिस्टोल और डायस्टोल ईसीजी में कैसे डिटेक्ट होता है। ये PQRST, इसमें से जो ये वाला पार्ट है, यहां से Q स्टार्ट होती है और T तक, ये वाला पार्ट कहलाता है सिस्टोल।
इसके बाद टी के बाद जो वापस आएगी पी डी, ये वाला पार्ट कहलाएगा डायस्टोल। ठीक है, सिस्टोल और डायस्टोल। यूजली क्या होता है, नॉर्मल कार्डियक साइकिल होती है 0.8 सेकेंड की, 0.8 to 1.2 सेकेंड मान लीजिए। 0.8 इसका जो है 0.8 से 0.3 सेकेंड का सिस्टोल होता है और 0.5 to 1.2 ये सेकेंड का डायस्टोल होता है। जो सिस्टोल का है टाइमिंग, सिस्टोल का टाइमिंग लगभग फिक्स होता है, चाहे हार्ट रेट कम हो चाहे हार्ट रेट बढ़े। सिस्टोल का टाइमिंग देखो तुमने क्यूआरएस से लेकर टी तक का, ईसीजी में कभी देखा होगा, क्यूआरएस टी में जो टाइमिंग है ये लगभग सेम ही रहता है सब में। टाइम कहाँ कम होता है, इसमें डायस्टोल में। ये वाला पार्ट जो है, ये वाला पार्ट चेंज हो जाएगा। अगर पेशेंट को ब्रेडिकार्डिया है तो ये वाला पार्ट बढ़ जाएगा, टैकीकार्डिया तो ये वाला पार्ट कम हो जाएगा। लेकिन जो सिस्टोल का टाइमिंग है वो लगभग सभी में सेम ही रहता है। अब मरमर्स कितने टाइप्स की होती हैं? सिस्टोलिक मरमर तो हो गई। सिस्टोलिक मरमर में भी अर्ली सिस्टोलिक, मिड सिस्टोलिक, लेट सिस्टोलिक और पेन सिस्टोलिक। मतलब समझ में आ गया है? पेन सिस्टोलिक मतलब पूरे जो सिस्टोल हो रहा है उसमें मरमर सुनाई दे रही है। अर्ली सिस्टोलिक मतलब सिस्टोल जैसे ही चालू हुआ उसके शुरुआत में मरमर आई फिर नहीं आ रही है। मिड सिस्टोलिक मरमर मतलब सिस्टोल स्टार्ट हुआ उसके बाद मरमर सुनाई दिया फिर नहीं सुनाई दिया। लेट सिस्टोलिक मतलब बिल्कुल जब खत्म होने वाला हुआ सिस्टोल तब सुनाई दिया। पेन सिस्टोलिक मतलब पूरे सिस्टोल के दौरान मरमर सुनाई दे रही है। ठीक है, ऐसी डायस्टोलिक होंगी, अर्ली डायस्टोलिक, मिड डायस्टोलिक और लेट की जगह प्री सिस्टोलिक बोलते हैं इसको, प्री सिस्टोलिक। तो अलग अलग मरमर के अलग अलग कॉज हैं। अर्ली सिस्टोलिक के अलग है, मिड के अलग है, पेन के अलग है। पेन सिस्टोलिक जो है कॉमनली सुनाई देने वाली मरमर है वो काहे में सुनाई देती है? माइट्रल रिगर्जिटेशन, एओर्टिक स्टेनोसिस, वीएसडी, ट्राइकस्पिड रिगर्जिटेशन, ये कॉमनली पेन सिस्टोलिक मरमर की कॉजेज है, कॉमनली सुनाई देती है। और मिड सिस्टोलिक मिड डायस्टोलिक मरमर, मिड डायस्टोलिक मरमर मोस्ट कॉमन मरमर है जो कि माइट्रल स्टेनोसिस में सुनाई देती है। मोस्ट कॉमन रीजन माइट्रल स्टेनोसिस और माइट्रल रिगर्जिटेशन होते हैं जो कि अपन को सुनाई देते हैं। तो ये पता होना चाहिए अपन को माइट्रल स्टेनोसिस की मरमर मिड डायस्टोलिक होती है और इन चारों की मरमर जो होती है पेन सिस्टोलिक मरमर होती है। एक होती है कंटिन्यूअस मरमर। कंटिन्यूअस मरमर क्या होती है? पूरे सिस्टोल और पूरे डायस्टोल में सुनाई देती है, उसको मशीनरी मरमर बोलते हैं। ज्यादातर पीडी है, पेडिन डक्टस आर्टेरियोसस, उसमें सुनाई देती है वो मरमर। तो स्टेथोस्कोप से सुनाई देगी, ईसीजी से कोई रिलेशन नहीं है। तो कोई वीएसडी है तो वो ईसीजी से, ईसीजी में तो उसमें वॉल का डिफेक्ट आएगा ना, वॉल की वीएसडी के कारण अगर लेफ्ट वेंट्रिकल एनलार्ज हो रहा है तो उसके कारण लेफ्ट वेंट्रिकल एनलार्जमेंट के साइन दिखेंगे। ईसीजी में मरमर थोड़ी सुनाई देगी। जैसे कोई सर वो है, एक पेशेंट आया था जिसको रोमेटिक हार्ट डिसीज है, आपको आप ऑस्कल्टेट करोगे। रोमेटिक हार्ट डिसीज में पहले आपको ईसीजी कराया अपन ने या फिर ऑस्कल्टेट किया। ऑस्कल्टेशन में आपको लगा कि इसको मरमर आ रही है, मरमर पहले डायग्नोस करो कि कौन सी मरमर है, सिस्टोलिक है कि डायस्टोलिक है, और उसका लेफ्ट उसके बाद ईसीजी कराएंगे। ईसीजी में जो साइन दिखेंगे उससे अपन दोनों चीजों से कोरिलेट करेंगे, फिर अल्टीमेटली इको कराना है उसका। ठीक है, फाइनल डायग्नोसिस तो इको से ही बनती है, स्टेथो से अपनी फाइनल डायग्नोसिस तो नहीं बनेगी। स्टेथो से सिर्फ अपन को इतना आना चाहिए कि थोड़ा बेसिक समझ में आए कि एरिया ऑफ ऑस्कल्टेशन कौन कौन से हैं। पांचों एरिया अपन को पता होना चाहिए, एओर्टिक एरिया, पल्मोनरी एरिया, ट्राइकस्पिड एरिया, माइट्रल एरिया और अल्स एरिया। इन 5 एरिया में अपन को ऑस्कल्टेट करना है। पांचों एरिया में अपन को सिस्टोलिक और डायस्टोलिक मरमर देखनी कोई है कि नहीं। साउंड देखना है, S1 S2 का है। ज्यादातर इन दोनों जगहों पे S1 जो है लाउड होगा, S2 सॉफ्ट होगा। इन दोनों जगहों में S1 सॉफ्ट होगा और S2 लाउड होगा। ठीक है, क्योंकि यहाँ पे साउंड S1 सुनाई नहीं के कारण देता है। S1 सुनाई देता है मिटल वॉल और ट्राइकस्पिड वॉल के क्लोजर से, और S2 सुनाई देता है इन दोनों वॉल के क्लोजर से। तो यहाँ पे वो ज्यादा लाउड सुनाई देगा और यहाँ पे S1 लाउड ज्यादा सुनाई देंगे। तो लेकिन सुनाई दोनों जगह देंगे। ठीक है, तो इन दोनों जगहों पे आपको साउंड सुनना है। साउंड सुनने के बाद देखना है कि S3 S4 साउंड तो नहीं सुनाई दे रहे हैं। ठीक है, इसके अलावा देखना है कोई मरमर तो नहीं सुनाई दे रही है और कोई अदर साउंड सुनाई नहीं दे रहे हैं, जैसे पेरिकार्डियल रब है वो तो नहीं सुनाई दे रही है। इतना अपन को देखना है, उसके हिसाब से फिर आगे अपन को रिलेट करेंगे। ठीक है, सब डिफरेंशिएट कैसे करेंगे? S1 कौन सा है, S2 कौन सा है? लब डब होता है, लब डब है। S1 में जैसे लब जैसा साउंड आता है, डब में
जैसे जैसे आप लगातार ऑस्कल्टेट करते जाओगे वैसे सुनाई देगा। क्लिनिकल एक्सपीरियंस पे डिपेंड करता है डिफरेंशिएट करना। अभी बताया तो S1 यहाँ पे S1 लाउड होगा, यहाँ पे S2 लाउड होगा।